أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محتشم ومحترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں جو ہو ذوق عمل پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں ناظرین ربیع الآخر ربیع الشریف کا بابرکت مہینہ اپنے پورے آب و تاب سے جلوہ گر ہے اور جب یہ مہینہ آتا ہے اس مہینے کا خاص تعلق جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے محبوب سبحانی غوث الثقلین حضور غوث الاعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے ہوتا ہے اور اس مہینے بلکہ اس پورے مہینے میں حضرت شیخ سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر محافل عرس شریف کا انعقاد ہوتا ہے آئیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ان محافل کے صدقے میں ہم سب کے گناہ صغیرہ اور کبیرہ کو معاف عطا فرمائے آمین ثم آمین ناظرین اسی کی مناسبت سے بالخصوص محبوب سبحانی حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نام سے منسوب آج ہم انجمن آپ کو پیش کر رہے ہیں اس میں ہم ایک جامع تقریر غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی حیات مبارکہ کے متعلق ہم آپ کو پیش کریں گے آئیے باضابطہ مجلس کا آغاز کتاب العرب نسخے بے عیب قرآن مجید بفرقان حمید کی چند آیات مبارکہ کی تلاوت سے کرتے ہیں اور افتخار تلاوت حاصل کر رہے ہیں حضرت مولانا عطاء المصطفیٰ مصباحی دامت برکاتہ مالیہ اپنے دلوں کو مزین کیجیے ایمان کو تازگی کیجیے اس قرأت کو سماعت کر کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز
الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم محي الدين محي الدين محي الدين محي الدين ناظرین افتخار تلاوت حاصل کر رہے تھے مولانا عطاء اللہ مصباحی دامت برکات مالیہ رب قدیر ان آیتوں کے سننے کا ثواب ہم سب کو عطا فرمائے آمین ثم آمین قرآن کی بات ہو گئی آئیے صاحب قرآن کی بات کرتے ہیں کہ تیرے طفیل نور کی برسیں جو بارشیں تیرے طفیل نور کی جو برسیں جو بارشیں ہم خاکیوں پہ ہو گئیں نوری نوازشیں اور ہیں ختم تجھ پہ دست سنائی کی کاوشیں ہے ختم تجھ پہ دست سنائی کی کاوشیں اللہ رے تلے جسم منور کی تابشیں اے جان جان میں جان تجلا کہوں تجھے آئیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے اس شعر کے ساتھ میں دعوت کلام دے رہا ہوں ایک ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کو کہ آپ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ تعالی وسلم میں حاضری دیں جام الفت کا پلا دو یا رسول اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول جام الفت کا پلا دو یا رسول اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول میری قسمت کو جگا دو یا رسول میری قسمت کو جگا دو یا رسول ایک جھلک اپنی دکھا دو یا رسول ایک جھلک اپنی دکھا دو یا رسول جام الفت کا پلا دو یا رسول اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول آ گیا بیمار اے میرے طبیب آ گیا بیمار اے میرے طبیب دو شفا کاملا دو یا رسول دو شفا کاملا دو یا رسول جام الفت کا پلا دو یا رسول میری قسمت کو جگا دو یا رسول خواب میں تشریف لا کر ایک بار خواب میں تشریف لا کر ایک بار دید کا شربت پلا دو یا رسول
का शरबत पिला दो या रसूल, जाम उल्फत का पिला दो या रसूल, अपना दीवाना बना दो या रसूल, उम्र भर तेरी सना खानी करूँ, उम्र भर तेरी सना खानी करूँ, हर रुकावट को हटा दो या रसूल, हर रुकावट को हटा दो या रसूल, जाम उल्फत का पिला दो या रसूल, अपना दीवाना बना दो या रसूल। वो कभी भी उठ नहीं सकता जिसे, वो कभी भी उठ नहीं सकता जिसे, तुम निगाहों से गिरा दो या रसूल, तुम निगाहों से गिरा दो या रसूल, अपना दीवाना बना दो या रसूल, एक झलक अपनी दिखा दो या रसूल, कर नहीं सकता सना तेरी उबैद, कर नहीं सकता सना तेरी उबैद, दो सलीकाए सना दो या रसूल, दो सलीकाए सना दो या रसूल, जाम उल्फत का पिला दो या रसूल, अपना दीवाना बना दो या रसूल। नाजरीन, अंजुमन प्रोग्राम इस वक्त आप देख रहे हैं महबूब सुबहानी हजरत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह नाम से मंसूब। नाज़रीन, आप मुत्तफ़िक़ होंगे कि औलियाए कामिलीन को अल्लाह तबारक व ताला के सिवा किसी दुनियावी ताकत का खौफ, का डर, का खदशा नहीं होता, क्योंकि वो अल्लाह पाक पर कामिल यकीन रखने वाले होते हैं और तवक्कुल के मकाम पर फाइज होते हैं। और इस तरह हम देखते हैं कि इन्हें न रिज़्क़ की कमी का खौफ होता है, न इज़्ज़त के चले जाने का खौफ होता है, न ज़िल्लत का खौफ होता है, न किसी मकाम मर्तबे के छिन जाने का खौफ होता है, क्योंकि इनका कामिल ईमान ये होता है कि इन तमाम चीज़ों पर अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात कादिर है। पेश खिदमत है सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की हयात माबर मुबारका पर ये जामा और मुख्तसर तकरीर अज़ मौलाना मोहम्मद आदिल ख़ान दामत बरकातु मालिया, आप बंदे पपाए के बागेरम मस्जिद के खतीब इमाम हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के बयान में मैं आपके सामने सरजमीन बगदाद पर अपने मज़ार पुर अनवार में आराम फरमा उस मुक़दस हस्ती का ज़िक्र खैर करने की सआदत हासिल करूँगा जिन्हें दुनिया गौसे आज़म के नाम से जानती और पहचानती है।
सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत बासआदत यकुम रमदानुल मुबारक 470 हिजरी जुमा के दिन शहर जिलान में हुई। पीरान पीर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी ज़िंदगी का एक लंबा अरसा मुजाहदात में गुजारा। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु, आप जब बगदाद शरीफ में इल्म दीन पढ़ा करते थे उस वक्त आपका मामूल था कि मदरसे के असबाक पढ़ करके आप जंगलों की तरफ निकल जाया करते थे और वहीं पर आप अपना सबक याद करते और वहीं इबादत में मसरूफ़ रहा करते थे। उसी ज़माने की बात है कि एक दिन हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु ने किसी ग़ार के करीब एक पत्थर देखा और उस पत्थर पर एक दरूद पाक लिखा हुआ था, साथ ही साथ ये भी लिखा हुआ था कि ये दरूद पाक जो पत्थर पर लिखा हुआ है, इस दरूद पाक को एक मरतबा पढ़ने से 50,000 दरूद शरीफ का सवाब मिलता है। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु ने उस दरूद शरीफ को लिख लिया और लिखने के बाद आप उसको पढ़ने लगे। बाद में एक दिन आपको ख्वाब में प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वाली वसल्लम की ज़ियारत हुई। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी पाक सल्लल्लाहु वसल्लम से उसी दरूद शरीफ के मुतालिक सवाल किया और पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, क्या वाकई ये दरूद शरीफ पढ़ने से 50,000 दरूद शरीफ का सवाब मिलता है? हुजूर अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने फरमाया, नहीं, इस दरूद शरीफ को पढ़ने से 50,000 सवाब नहीं मिलता है, बल्कि 70,000 दरूद शरीफ पढ़ने का सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह, क्या शान है हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु की। अल्लाह तबारक व तआला का अपने महबूब की उम्मत पर करम नवाजिया तो देखें कि जो बंदा एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है, रिवायत के मुताबिक उसको 10 नेकियाँ मिलती हैं, उसके 10 गुनाह माफ़ होते हैं और 10 दर्जात बुलंद किए जाते हैं। यही करम नवाजी कितनी अजीम है कि एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने से इतना सवाब मिले। फिर उस पर मज़ीद बालाए करम ये कि कई ऐसे दरूद पाक लिखे हुए हैं कि जिन्हें सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ने से सिर्फ एक दरूद शरीफ का सवाब नहीं, बल्कि कई हज़ार दरूद शरीफ का सवाब मिलता है। और बहुत से ऐसे दरूद पाक किताबों में लिखे हुए हैं कि जिन्हें पढ़ने से 1,00,000 दरूद शरीफ का सवाब मिलता है। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु ने पत्थर पर लिखा हुआ जो दरूद शरीफ देखा, हुजूर अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने ख़्वाब में तशरीफ़ लाकर बता दिया कि उस दरूद शरीफ को पढ़ने से 70,000 दरूद शरीफ पढ़ने का सवाब मिलता है। क्या शान है हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु की। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु आगे फरमाते हैं, ए उम्मत मुहम्मद, अल्लाह पाक का शुक्र किया करो कि पहली उम्मतें जितना अमल करती थी, अल्लाह पाक उनकी बनिस्बत तुमसे थोड़े से अमल पर राज़ी हो जाता है। और आगे फरमाते हैं हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु कि ए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद पाक पढ़ा किया करो। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु बहुत ज़्यादा इबादत और रियाजत करते थे, कुरान मजीद की तिलावत किया करते थे। साथ ही साथ आपके ताल्लुक़ से मनकूल है कि हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु 15 साल तक रात भर में एक कुरान पाक ख़त्म करते रहे। इसी तरह ये भी मनकूल है आपके ताल्लुक़ से कि हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु रोज़ाना 1,000 रकात नफिल अदा फरमाते थे। सुभान अल्लाह, मेरे गौस की ये शान है। लेकिन एक बात मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि कुछ लोग एतराज़ कर सकते हैं, हो सकता है किसी के जहन में ये सवाल पैदा हो जाए कि हम लोग जब इबादत करते हैं तो कुछ ही देर में परेशान हो जाते हैं, कुछ ही देर में थक जाते हैं, हमारा दिल भी पूरी तरीके से इबादत में नहीं लगता है, खुशू और खुजू भी हासिल नहीं होता है। लेकिन ये बुजुर्गाने दीन इतनी ज़्यादा इबादत कैसे किया करते थे? उनके दिलों में इबादत का ज़ौक और शौक़ कैसे पैदा हो जाया करता था? तो सीधा साधा इसका जवाब यह है इस एतराज़ का
कि नेक बंदों के दिल महब्बत इलाही और तकवा से आबाद होते हैं। ये अपने दिलों से दुनिया की महब्बत को निकाल देते हैं। उनकी रूहें जिक्र इलाही के बग़ैर बेचैन बेकरार रहती हैं, इसलिए वो हर लम्हा याद इलाही में मगन रहते हैं। और बंदे को ये मकाम इबादत और रियाजत में सख्त मेहनत करने से हासिल होता है। अगर हम बुजुर्गान दीन की सीरत का जायज़ा लें तो हमें पता चलेगा कि बुजुर्गान दीन अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के लिए और दुनिया की महब्बत को दिल से निकालने के लिए बहुत सख्तियाँ झेलते थे, और ये मकाम हासिल करने के लिए कसरत से इबादत और रियाजत भी किया करते थे। जिस तरीके से एक बड़ी प्यारी रवायत है, हज़रत अहमद इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह तआला बयान करते हैं कि एक अजमी शख्स था जिसका नाम था उबै, और ये शख्स हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु का शागिर्द था, और ये शागिर्द बहुत ही कुंद जहन था। बड़ी मेहनत और मशक्क़त के बावजूद ये मसला समझ में नहीं पाता था। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु की कमाल शफ़क़त तो देखें कि हुजूर गौसे आज़म उस तालिब इल्म के साथ बड़ी मेहनत करते और उस तालिब इल्म को दीन से लगाव था। हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु उस तालिब इल्म को बार बार उसको मसला समझाते, लेकिन वो समझ नहीं पाता। हज़रत अहमद इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह तआला अलैह बयान फरमाते हैं कि एक दिन हुजूर गौसे आज़म अपने उसी शागिर्द को नसीहत कर रहे थे, उसको सबक पढ़ा रहे थे। उसी दौरान एक बुज़ुर्ग वहाँ पर तशरीफ़ लाएँ जिनका नाम है इब्ने समहल रहमतुल्लाह तआला अलैह। जब उस बुज़ुर्ग ने देखा कि गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु उस तालिब इल्म को दीनी सबक पढ़ाने में बड़ी मेहनत और मशक्क़त करते हैं तो उन्हें ताज्जुब हुआ, वो हैरान हुए। फरमाते हैं वो बुज़ुर्ग कि जब वो तालिब इल्म वहाँ से गौसे आज़म की बारगाह से जब वो इल्म दीन हासिल करके चला गया तो उस बुज़ुर्ग ने अर्ज़ किया, हुजूर मुझे बड़ी हैरानी हुई है कि आप एक कुंद जहन बच्चे को पढ़ाने के लिए इतनी मशक्क़त उठा रहे हैं। तो हुजूर गौसे आज़म ने उस बुज़ुर्ग के जब इस बात को सुना तो उन्होंने कहा, फरमाया गौसे आज़म ने कि इस तालिब इल्म के साथ मेरी मेहनत व मशक्क़त के दिन एक हफ्ते से भी कम रह गया है, और एक हफ्ता भी नहीं गुजरेगा ये बेचारा दुनिया से रुखसत हो जाएगा। वो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि जैसा हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया था बिल्कुल वैसा ही हुआ कि हफ्ते का आखिरी दिन था और उस तालिब इल्म का इंतकाल हो गया। मेरे मोहतरम, बताने का मकसद ये है कि जब हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु के निगाह विलायत का ये आलम है तो मदीने के ताजदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की निगाह नबूवत का आलम क्या होगा। इसीलिए किसी शायर ने क्या ही खूब कहा है, मर्तबा यूं तेरा खालिक ने बढ़ाया या गौस, औलिया का तुझे सुल्तान बनाया या गौस। मेरे मोहतरम, हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु की अगर हम जिंदगी पढ़ें तो हमें समझ में आएगा हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में उम्मत की खैर ख्वाही और इसलाह का कैसा जज्बा था कि आपका शागिर्द इंतहाई कुंद जहन है और फिर भी उसको आप मेहनत से पढ़ा रहे हैं। हमें इस लिसों से हमें सबक लेना चाहिए कि हुजूर गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने उस तालिब इल्म के साथ कैसी मेहनत व मशक्क़त कर रहे हैं उस तालिब इल्म के साथ। लेकिन हमारे यहाँ बाज़ लोगों का ये रवैया होता है असातिज़ा का कि अगर बच्चा कुंद जहन है तो उस बच्चे को जली कटी सुनाते हैं, मारते भी हैं, डांटते भी हैं, बल्कि बाज़ अवकात तो ये भी कह देते हैं बाज़ असातिज़ा कि जाओ कोई काम सीख लो, तुम्हारी ये बस की बात नहीं है, पढ़ना लिखना तुम्हारे बस की बात नहीं है। इस तरीके से बाज़ असातिज़ा अपने बच्चों के लिए, अपने शागिर्दों के लिए ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। मगर क़ुरबान जाइए, गौसे आज़म को अपने उस बच्चे का उस तालिब इल्म को जानते हैं कि इसको कोई बड़ा आलिम दीन नहीं बनना है, इसके ज़रिया इल्म दीन का नूर नहीं फैलेगा, बल्कि ये तो बेचारा आलिम दीन बनने से पहले इस दुनिया से चला जाएगा। उसके बावजूद आप मेहनत करते हैं, आप मशक्क़त उठाते हैं, आप उस बच्चे को पढ़ाते हैं। क्यों पढ़ाते हैं? ताकि ये तालिब इल्म इल्म दीन से जुड़ा रहे, इल्म दीन से जुड़ा रहे, मदरसे में आता रहे, क्योंकि इल्म दीन के जो फ़ज़ाइल हैं वो दूसरे कामों के नहीं हैं। जिस तरह हुजूर गौसे आज़म
रज़ी अल्लाह तआला को आपको विलायत में बुलंद मकाम हासिल है, उसी तरह इल्म में भी आप एक ऊंचा मकाम रखते हैं। हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला, आप अपने ज़माने के सबसे बड़े मुफ्ती थे, बाकायदा फतवे भी लिखा करते थे और हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला मदरसे में भी पढ़ाया करते थे। पाँचवीं सदी हिजरी की बात है कि जिस दौर में हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तशरीफ आवरी हुई, उस वक्त उम्मत मुस्लिमा कई आजमाइशों का शिकार थी। मुसलमानों के अकायदों नज़रियात पर हमले किए जा रहे थे, बद मजहबी फैल रही थी, मुसलमानों के अखलाकों किरदार को मजरूह किया जा रहा था। कुफार उस वक्त मुसलमानों के खिलाफ साजिशें रच रहे थे और उस वक्त स्पेन में मुस्लिम हुकूमत दम तोड़ रही थी। मिस्र में कुफार का कब्ज़ा हो चुका था और इराक में एक हसन सब्बाह नामी शख्स था, ये बहुत बड़ा मुनाफिक था। इसकी तंजीम जो है कत्ल गारत लूट मार मचा रही थी और बगदाद शरीफ चूँकि उस वक्त दारुल खिलाफा था, यहाँ के हालात ऐसे थे कि कहा जाता था कि कारून जैसा अमीर तरीन शख्स भी अगर बगदाद में रहने के लिए आ जाए तो वहाँ के हालात महंगाई और अखराजात की वजह से वो भी गरीब हो जाएगा, यानी मुस्तहिक़ी ज़कात हो जाएगा। हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसे नाजुक हालात में दीन की खिदमत की, उम्मत मुस्लिमा की डूबती हुई कश्ती को सहारा दिया और दीन की असल तालीमात को ज़िंदा किया। मुसलमानों के अखलाक व किरदार में कुरान व सुन्नत और दीनी तालीमात का नूर भर दिया। आपकी इन्हीं खिदमात की वजह से हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुहयुद्दीन कहा जाता है, यानी दीन को ज़िंदा करने वाले। हुजूर गौसे आज़म ख़ुद फरमाते हैं कि एक मरतबा जुमा का दिन था और मैं सफ़र से वापस आ रहा था, रास्ते में एक जगह मैंने एक बहुत ही कमज़ोर शख्स को देखा। उसने मुझे सलाम किया तो मैंने उसके सलाम का जवाब दिया और उसके बाद वो शख्स बोला कि आप मुझे उठाओ। तो हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ख़ुद बयान फरमाते हैं कि मैंने उसको उठा करके बिठा दिया। अचानक उसका चेहरा बारौनक हो गया, जिस्म तरोताज़ा हो गया। हुजूर गौसे आज़म फरमाते कि मैं हैरान हुआ। तो जब मुझे ताज्जुब हुआ तो उस शख्स ने कहा कि गौसे आज़म, हैरान होने की बात नहीं है, मैं आपके नाना जान मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दीन हूँ। लोगों की बेरगबती और बेअमली की वजह से मैं कमज़ोर हो रहा था, अल्लाह तबारक व तआला ने आपके ज़रिया मुझे नई ज़िंदगी अता फ़रमाई है, आप मुहयुद्दीन हैं। उसके बाद हुजूर गौसे आज़म फरमाते हैं कि जब मैं बगदाद पहुँचा, जुमे की नमाज अदा किया, लोग दौड़ते हुए मेरी तरफ आए और या मुहयुद्दीन पुकारते हुए मेरे हाथ चूमने लगे। सुभान अल्लाह, हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, लोगों में जिस वक्त बेअमली बढ़ रही थी, बद मजहबी ज़ोरों पर थी, लोग जिस वक्त दीन से दूर हो रहे थे, सुन्नतों को छोड़ करके फैशन की तरफ भाग रहे थे, नमाजों का जज्बा कम बढ़ रहा था, मालो दौलत की मोहब्बत, मनसब ओहदे और तख्तो ताज की लालच में लोगों के दिल में बैठ रही थी, ऐसे हालात में हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाह उम्मत का बेड़ा उठाया। हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सिर्फ इस्लाह उम्मत का बेड़ा ही नहीं बल्कि हुजूर गौसे आज़म ने खिदमत दीन के लिए तदरीस और बयानात का बाकायदा शोबा इख्तियार फरमाया। हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हफ्ते में 3 दिन बयान फरमाया करते थे उम्मत की इस्लाह के लिए। गौसे आज़म के शहजादे फरमाते हैं कि हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के महफिल में बड़े बड़े उलमाए किराम और मशाइख़े इज़ाम हाज़िर होते थे। उनमें से फरमाते हैं कि 400 बड़े बड़े उलमाए किराम तो वो थे जो बाकायदा कागज़ और कलम ले करके आपके इरशादात लिखा करते थे। और एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं हुजूर गौसे आज़म के ताल्लुक से कभी ऐसा नहीं हुआ कि हुजूर गौसे आज़म ने बयान फरमाया हो और महफिल में से किसी ने तौबा ना किया हो। आपका बयान सुन करके कोई शख्स ज़रूर तौबा करता था, यहाँ तक कि फरमाया गया है कि आपका बयान सुन करके गैर मुस्लिम कलमा पढ़ करके मुसलमान इस्लाम में दाखिल हो जाया करते थे। हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शहज़ादे ही ख़ुद फरमाते हैं कि मैंने इल्मे दीन सीखने के लिए दूर दराज का सफ़र किया, काफ़ी अरसा तक आप इल्मे दीन सीखते रहे और जब इल्मे दीन सीख करके आप फरमाते हैं कि मैं जब बगदाद आया तो एक दिन वालदे मोहतरम हुजूर गौसे आज़म की बारगाह में अर्ज़ किया
कि मैं चाहता हूँ कि आपकी मौजूदगी में मैं बयान करना चाहता हूँ। गौसे आज़म ने इजाज़त मरहमत फरमाई। फरमाते हैं कि जब महफिल सजी, लोग वहाँ पर जमा हुए और फरमाते हैं मैंने बयान शुरू किया, गौसे आज़म भी तशरीफ़ फरमाते, मैंने बहुत सारे इल्मी निकात बयान किए, अपने तौर पर आला खिताब किया, मगर अजीब बात थी कि इतनी आला और इल्मी गुफ्तगू सुन करके भी किसी का दिल नरम नहीं हुआ, किसी के आँख से आंसू नहीं निकले। खैर, फरमाते हैं कि मैंने अपना बयान मुकम्मल किया। अब वालदे मोहतरम जब हुजूर गौसे आज़म जब तशरीफ़ लाए, फरमाते हैं कि हुजूर गौसे आज़म ने बयान शुरू किया, हुजूर गौसे आज़म ने सिर्फ इतना ही कहा, कुंतु साइमन अमशी, कल मैंने रोज़ा रखा था। फरमाते हैं कि बस इन्हीं अल्फाज की वजह से, इन्हीं अल्फाज की ऐसी कमाल की तासीर थी कि पूरे मजमे पर रिक्कत तारी हो गई, अजीब रूहानी कैफियत छा गई। फरमाते हैं कि मैंने बड़ी बड़ी तहकीकात बयान किया, लेकिन लोगों का दिल नरम नहीं हुआ। गौसे आज़म ने सिर्फ इतना ही कहा कि मैंने कल रोज़ा रखा था, महफिल का रंग ही बदल गया, मजमे पर रिक्कत तारी हो गई। तो फरमाते हैं इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि जब हुजूर गौसे आज़म के शहज़ादे ने जब ये सोचा कि हुजूर गौसे आज़म ने इतना कहा कि मैंने कल रोज़ा रखा था, लोगों का दिल नरम हो गया, लोग रोने लगे, तो गौसे आज़म के शहज़ादे फरमाते हैं, मैं ये सोच ही रहा था कि गौसे आज़म ने फरमाया, बेटा तुम अपनी माफी ज़मीर बयान कर रहे थे, मगर मैं अपनी तरफ से नहीं बोलता हूँ, अल्लाह की कसम मैं अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं बोलता, यहाँ तक कि मुझसे कहा जाता है, ऐ अब्दुल क़ादिर, तुम पर हमारा जो हक है उस हक की वजह से कलाम करो, तुम्हारी बात सुनी जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या शान है हुजूर गौसे आज़म की कि आपके बयान में कितना इखलास था, कि एक तरफ बड़ी बड़ी तहकीकात बयान हो रही है, एक तरफ इल्मी निकात बयान किए जा रहे हैं, लेकिन लोगों का दिल नरम नहीं होता है। गौसे आज़म ने सिर्फ इतना कहा, मैंने कल रोज़ा रखा था, और लोगों के दिल नरम हो जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह शरीफ में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तालीमात पर अमल करने की तौफीक व रफ़ीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु। नाज़रीन, मौलाना मोहम्मद आदिल ख़ान दामद बरकातुहुम आलिया की ज़बानी सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की हयाती मुबारका पर एक मुख्तसर और जामा तकरीर अभी आप समाप्त कर रहे थे। हम इस बात से मुत्तफ़िक हैं कि ऐसे वली कामिल की हयात पर, की ज़िंदगी पर ये मुख्तसर वक्त बल्कि बहुत ही कम होता है, समंदर में के कतरे के बराबर होता है, मगर हमारी कोशिश ये होती है कि कम से कम इस तरह के औलिया कराम की ज़िंदगी से ज़्यादा इस्तेफादा करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि हम सब को ताहयात, बल्कि हमारे आने वाली हर नस्ल को ताहयात औलिया कामिलीन से उल्फत मोहब्बत रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आखिर में पेश खिदमत हैं मनकबते गौसे पाक हाफिज़ कमरान कादरी दामत बरकातुहुम आलिया की ज़बानी। इस शेर से मैं उनको कलाम की दावत दे रहा हूँ कि मिसाल मुस्तफ़ा कोई पैगंबर हो नहीं सकता, मिसाल मुस्तफ़ा कोई पैगंबर हो नहीं सकता, सितारा लाख चमके महरे अनवर हो नहीं सकता, और कोई हो मुत्तकी व आलिम व जाहिद ज़माने में, कोई हो मुत्तकी व आलिम व जाहिद ज़माने में, मगर आले मोहम्मद के बराबर हो नहीं सकता। दुआ में याद करें। एक बार फिर आप तमाम लोगों को उर्से गौसे आज़म बहुत बहुत मुबारक हो। रही चमन तो फूल खिलेंगे, रही ज़िंदगी तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मेरे मीरा मैंने झोली है फैलाई बड़ी देर से, डालो नजर करम सरकार, डालो नजर
करम सरकार डालो, नजर करम सरकार अपने मंगतों पर एक बार। मैंने आस है लगाई बड़ी देर से मेरे मीरा, मैंने आस है लगाई बड़ी देर से। खबर मिली है, जरा धीरे धीरे आओ, जरा धीरे धीरे आओ, जरा धीरे धीरे आओ, लिल्लाह करम फरमाओ। मैंने आस है लगाई बड़ी देर से मेरे मीरा, मैंने आस है लगाई बड़ी देर से। लजपाल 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 करम अब कर दो, लजपाल करम अब कर दो, लजपाल करम अब कर दो, मंगतों की झोली भर दो कासा मेरा पंजतनी खैर से। मेरे मीरा भर दो कासा मेरा पंजतनी खैर से। मुश्किल जब भी सर पर आई, मीरा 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 मीरा, मुश्किल जब भी सर पर आई, तेरी रहमत आढ़े आई, मीरा आढ़े आई। जब मैंने तुम्हें पुकारा, जब मैंने तुम्हें पुकारा, जब मैंने तुम्हें पुकारा, काम आया तेरा सहारा, चलता आसी का गुजारा तेरी खैर से। मेरे मीरा चलता हम सब का गुजारा तेरी खैर से।